हाँ मार। छोड़, मार, छोड़। जब भी स्टार्टर मोटर रिपेयर कर रहे हो तो इस तरह से साउंड आना चाहिए स्टार्टर मोटर का। तो मैंने इसको रिपेयर किया, दोनों ऊपर का वाटी जो रहता है, एक सेंटर प्लेट और वाटी चेंज किया है, और आर्मीचर। तो इसका साउंड इस तरह से रहना चाहिए, नहीं तो दूसरा वो साउंड आ रहा है तो भाई आर्मीचर बराबर फिटिंग नहीं हुआ है। तो मारो चल जरा।